10 साल पुराना भी माइग्रेन है, साइनस की प्रॉब्लम है, या फिर खर्राटे आते हैं, मौसम बदलते ही सर्दी जुकाम और छींकें चालू हो जाती हैं, तो ये देखिए करोड़ों रुपए का पत्ता है। इसको हल्दू का पत्ता बोलते हैं। कमेंट करना कि आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं। इस पत्ते का रस निकाल करके ऐसे ड्रॉपर में लेना है और 2 बूंद आपको कुर्सी पे बैठ करके या लेट करके ऐसे नाक में डालना है और हल्की सी गहरी सांस लेनी है अंदर। उसके बाद गर्दन सीधी कर देंगे। इसको लेट के भी डाला जा सकता है। आप लोगों को किस किस को फ़ायदा हुआ, हाथ ऊपर करो। देखो हम सब ने डाला और फ़ायदा हुआ। मैं खुद भी डालता हूँ, लेकिन किसी योग्य शिक्षक की देखरेख में आप भी डालिए, फ़ायदा लीजिए और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए।